अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हम आपको बताने जा रहे हैं सैलाब के बारे में। ये भावलपुर की साइड से चौधरी शान के रकबे में एक हिफाजती बांध बना गया था, जो बहाव की वजह से, पानी की तेज़ी के बहाव की वजह से टूट गया था, खस्ता हो गया था। तो अभी इसे बांध लिया गया है अल्लाह के फजल करम से। तो मेरे ख्याल में अभी एहतियात फिर भी बरता जाएगा। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कितना पानी है, बहुत ज़्यादा सैलाब आया हुआ है दरिया सतलुज में। अल्लाह खैर फरमाए।